टू अपना वाला गाइस अपन लोग काफी दूर प्लान किए हैं घूमने जाने के लिए। तो कहाँ जाने वाले हैं ये तो मेरे भी नहीं पता है। फिलहाल आने वाला है ट्रिप पार्टनर, उसके बाद पता चलेगा कहाँ जाने वाले भाई, तेरे को पता है? हम लोग गरम गरम चाय पी रहे हैं। हम लोग जा रहे हैं भाई अमरकंटक, और क्या बोलते हैं अमरकंटक। अरे अमरकंटक नहीं, जतमई घटरानी। वही इसीलिए मैं भी नहीं बताया कि कहाँ जाने वाले, मेरे खुद नहीं पता है, डिसाइड नहीं हुआ है। जाएंगे बागबाड़ा जाएंगे, खल्लारी माता मंदिर जाएंगे, जहाँ अदृश्य नजारा दिखता है, भालू आता है और जंगल वाला। अरे बाप रे। और प्रसाद खाते हैं और बहुत सा ऐसा है देखने के लिए, में बहुत दिल खुश हो जाएगा, मजा आने वाला है बोल सकते हैं। तो ये है मेरा दोस्त इंद्र, जो कि मेरे बचपन का फ्रेंड है, और यूट्यूब पे क्या कंटेंट डालना है, कौन सा सॉन्ग पे डालना है, ये सब ये मोटिवेट मेरे करते रहते हैं। तो काफी मजा आता है इसके साथ रह के, बहुत मजा आता है। भगवान का दिया सब कुछ है, डाला था सारा, थी बस लड़की की कमी है। गाइस मेरा सब्सक्राइबर में कोई लड़की हो तो इसको भी दिला दो, सब घर के फ्रेंड मेरे में भरे पड़े हैं। तो यार एक कप चाय पिला दूंगा यार, एक कप चाय बोलते लड़की के लिए, मैं लड़की के लिए चाय नहीं, एक कप लड़की के लिए चाय बोल दूंगा मैं। तेरे गॉगल कहाँ है? गॉगल वहाँ बस रखो। अब ठीक है गाइस, बाकी दोस्तों से मैं इंट्रोड्यूस करता हूँ फिर। डोरी के बने बम भोला ले, डोरी सांस के बंधे बम भोला ले। जीव शिव है, शिव जीव है, शिव जीव है, जीव शिव है, पचरतन के चोला ले, जान तोला मोला है। डोरी सांस के बने बम भोला ले, डोरी सांस के बने बम भोला ले। दोस्तों हम लोग निकल गए हैं घर से कार में, और साहू जी देखिए कैसा कार चला रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं। साहू जी स्माइल प्लीज। और ये है कनेक्ट कर। और ये भीखम है, ये साला बहुत ना क्या बोलते हैं मस्ती करता है यार। और ये खुमेश है और सोनल भैया, जो कि बहुत ही बड़े ब्लॉगर हैं, और जल्दी इसका यूट्यूब में कंटेंट आने वाला है। जबरदस्त बारिश हो रहा है, उसके साथ ही हम लोग मजा करेंगे। देखना यार आप लोग, इतना गाइस अच्छा लगेगा। देखो कितना बारिश हो रहा है, मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। देखो कितना ही हम आपको ले चलते हैं जतमई घटरानी। और भाई साहब को देखो कितना कॉमेडी कर रहा है ये, जो कि क्या बोलते हैं गाइस भंडारा कराने वाला है। हाँ पहला पेमेंट आने वाला है, उसके बाद भंडारा। खुमेश कुछ बोलना चाहता है भाई तू यार? अब इसको क्या पूछूं यार, ये तो साला वो क्या बोलते हैं म्यूट हो गया, पुजारी के साथ रहता है। और सोनू भाई मजा आ रहा है कार चलाते? पानी का मजा तुम ही ले रहे भाई। नीला तो सामने। तो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं जतमई। आज का व्लॉगिंग छत्तीसगढ़ी में, फूल तो एकदम बेदम वाला छत्तीसगढ़ी में गुठियाने वाले हैं। हम लोग जा रहे हैं अभी झरना नहाने के लिए। देखेंगे क्या होता है और कैसा है मंदिर। झरझरा के फर्स्ट नहाएंगे। विजिट इन जय माँ जतमई धाम। जय माँ जतमई धाम। देखता हूँ फ्रंट व्यू दिखा। शेर के मुंह में हम लोग जाने वाले हैं अभी। मौत के मुंह में। ले रहे हैं। अबे मोरे चप्पा बढ़े रे। ये गरीब है, इसको हम लोग आने के टाइम दान देंगे। गाइस आए टाइम पैसा देबो, अभी हमारे तरफ खुद पैसा नहीं, आए टाइम हम 2-3 बार भीख मांग के आवो। हाँ गाइस ये नहाबो, ये नहाबो, दारू पीबो और सूझ जाबो, सुतर नहीं नहाबो, ओकर बाद झेलाबो। का गजब के व्यू है यहाँ। कानपुर के सीधा रायपुर के जब बार नाम निकलबो। ये है हमारे छत्तीसगढ़ के झरना। गाइस टंकी खाली हो गई, कहाँ कहाँ पानी गिरा थे गाइस देखो। यहाँ फोटो खिंचवा सकते हो, रंग बिरंगा फोटो देख के जहाँ गाइस झेला जहा। अरे बाप रे का खतरनाक व्यू है गाइस, देखते रहो तुम। गाइस हमारे जूता उतारबो ही में, नहीं तो पानी पानी हो जाए गाइस। अरे बाप रे
गाइस देखो व्यू। क्या मस्त ठंडा ठंडा हवा आ रहा है गाइस। ऐसा लग रहा है जैसे कोई कूलर चालू करके छोड़ दिया है। जबरदस्त मंदिर है, देखो भाई इतना अच्छा है। जतमई का नज़ारा है ये। अभी जाएंगे जतमई माता मंदिर के अंदर जाएंगे, उसके बाद दिखाएंगे कि क्या है कैसा है। फिलहाल आप नज़ारा का मजा लीजिए। दोनों भाई फोटो शूट कराते हुए। तो गाइस हमन जतमई के जो झील है तेमा अतना नहान। अब आप मला दिखावा था वीडियो में तो आप मतलब देखिए जही ये बजरंग बली के और बहुत सारा हमन वीडियो तो अपलोड कर देबो देख लहा। अब मंदिर घुमा था आप मतलब दिखा था मंदिर के नज़ारा। और चिल्ला के तो गला के आवाज़ है तो एकदम खत्म हो गए है। फिर भी जैसे भी ट्राई करा था ये आप मान के पहुँचा वीडियो है देखा मस्त है। जतमई है, अपना ब्लॉग में देखना और शेयर करना जरूर। तो ये है जतमई का मंदिर जो कि आप देख सकते हैं। और मंदिर है फाइनली हम लोग पहुंच ही चुके हैं और अच्छा भी था, नज़ारा मस्त था देखने में। ये तो हो गया जतमई का। अब आप मतलब दिखावा था ये वीडियो ला और एक बार दिखावा था एक बार। ये है जतमई के बहुत सुंदर ही नज़ारा जरा देखे पर दूर से बहुत सारा ही आते। ये सबसे बेहतरीन है नज़ारा है। अगर देखा थे आप बहुत अच्छा देखा, आवा और घूमा और मजा लगा बहुत अच्छा। ये हमार गैंग घर है जिला हमन किथन छपरी गैंग। चला तो आपको मिलेगा था। ये हमारे अपना ब्लॉगर के कुछ जय जय श्री राम। जय श्री राम। ये है नरसिंहनाथ का मंदिर जो कि बहुत अच्छी। गाइस यहाँ पत्थर में पैसा चिपकता है, जैसे सिक्का विक्का रखेंगे वो चिपकता है, दिखाता हूँ आपको। देखिए गाइस इसमें कोई चौक वॉक नहीं लगा है। आप लगाऊंगा देखो बोलो जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। अरे निकलता नहीं है उतना आसानी से। जय श्री राम। ये सब श्री राम की कृपा है।